Hello students, today we are going to discuss about engineer of the cell. You might be thinking that today in biology, why we people are talking about engineer? So students, what are the engineers? Engineers are the person, those who regulate all the activities. क्या चीज कहाँ बननी चाहिए, कितना बनना चाहिए, किसका क्या प्रेशर होगा, कितनी एनर्जी चाहिए, कितनी पावर चाहिए, that everything is decided by engineer. Similarly, in cell we have engineer and that is our nucleus. So engineer of the cell or the brain of the cell is nucleus. We are going to discuss about that nucleus today. Nucleus, as we have already discussed, it is known as engineer of the cell or brain of the cell. And nucleus was discovered by the scientist Robert Hooke. Don't confuse nucleus with nucleus of chemistry nucleus. And now we are going to discuss the structure of nucleus in detail. As we have nucleus in atom also, so sometimes students confuse with the nucleus of atom and the cell of the atom. So don't get confused. Please precise your studies. देखिए बच्चों, किसी भी चीज में किसी भी मुकाम पर पहुंचने के लिए उसके लिए इंथुजियाज्म होना बहुत जरूरी है. तो जितने इंथुजियाज्म से आप सीखेंगे उतना ही आपको फायदा होगा. लेट्स डिस्कस द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस. न्यूक्लियस इज अ डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर. ओके, देट यू हैव टू लर्न ऑल द सेल ऑर्गेनेलीज. देर आर फ्यू सेल ऑर्गेनेलीज, दोज हु आर डबल मेम्ब्रेन, फ्यू आर सिंगल मेम्ब्रेन, एंड स्टिल देर आर सेल ऑर्गेनेलीज, those who are not having any membrane. So what is this? This is nuclear membrane. Let's discuss about nuclear membrane first. Nuclear membrane is the membrane which provide the protection, jo nucleus ko protection provide karegi. Moreover, there are the pores. These pores are called, ye jo holes hain inko hum kehte hain nuclear pore. And these nuclear pore helps in exchange of material. Suppose this is your cell membrane and this is your cytoplasm. The things can move from cytoplasm to nucleus, or the thing can move from nucleus to cytoplasm with the help of nuclear pore. Clear? Now let's discuss again about nuclear membrane. It's a double membrane structure, and on the basis of nuclear membrane we have two kind of cell. हमारे पास में दो तरीके के सेल होते हैं. वन इज प्रोकैरियोटिक एंड द अनदर वन इज यूकैरियोटिक. नाउ प्रोकैरियोटिक मीन्स, प्रो मीन्स प्रिमिटिव, बिल्कुल इनिशियल स्टेज पर जो चीज है, एंड कैरियोटिक मीन्स न्यूक्लियस. So prokaryotic cell are the cell in which nucleus is in primitive form. Matlab, nucleus is not surrounded by nuclear membrane. Sochne ki baat ye hai bachcho, if you have a room, room kisko kehte ho? Jiske charo taraf wall hoti hai, tab usko room kaha jata hai. Right? Isi tarike se yadi nuclear membrane hai to wo nucleus hai, otherwise it will not consider as न्यूक्लियस. कहने का मतलब है प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है, बट न्यूक्लियस के अंदर का जो भी सामान है, जो भी पार्ट्स है, एवरीथिंग इज प्रेजेंट. करेक्ट? जैसे हम इसको एक एग्जांपल से समझते हैं, मैं एक रूम में हूँ, मतलब जिसकी चारों तरफ दीवार है, बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, ब्लैक बोर्ड है, टीचर है, दैट विल कंसिडर एज अ क्लास रूम. बट इफ आई एम सिटिंग एट द टेरेस, हम टेरिस पर बैठे हैं, आप बैठे हैं, मैं बैठी हूँ, ब्लैक बोर्ड है, टीचर है, स्टूडेंट्स है, सब कुछ है, वॉल नहीं है, देन इट विल कंसीडर एज अ क्लास, नॉट द क्लासरूम. राइट? सिमिलरली इसको हम इनके अंदर प्रिमिटिव न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट, इनके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है. क्लियर? एंड दैट काइंड ऑफ न्यूक्लियस, द न्यूक्लियस विच इज नॉट हैविंग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन is known as nucleoid. उसको हम क्या बोलते हैं? Nucleoid. It is present in case of bacteria. Is an example, right? Eukaryotic.
बायोलॉजी में यू मीन्स ट्रू। पहले ना एक चीज और समझ लीजिए, आप पहली बार पढ़ रहे हैं कि मेरे साथ में, हमेशा याद रखिए बायोक्शनरी, बायोक्शनरी मीन्स बायो की डिक्शनरी पर बहुत कॉन्सेंट्रेट करिए, आपको आधा बायोलॉजी ऐसे ही याद हो जाएगा। क्लियर? यू मीन्स ट्रू एंड कैरियोटिक मीन्स अभी हमने किया था, न्यूक्लियस मीन्स द सेल विच आर हैविंग ट्रू न्यूक्लियस। ट्रू न्यूक्लियस का मतलब क्या है? द न्यूक्लियस इज सराउंडेड बाय न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। वी आर यूकैरियोटिक, सॉरी वी आर नॉट, वी आर यूकैरियोटिक एज सच क्योंकि हमारे पास में ट्रू न्यूक्लियस है, बट हम वी आर नॉट यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में हम उन सेल्स को यूज करते हैं जिनके पास में ट्रू न्यूक्लियस होता है और वो यूनिसेल्यूलर होते हैं। ये अभी हम डिटेल में करेंगे। क्लियर? सो हमें क्या समझना है, देयर आर टू काइंड ऑफ सेल, वन इज प्रोकैरियोटिक, वन इज यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक में न्यूक्लियस इज प्रिमिटिव एंड इन यूकैरियोटिक न्यूक्लियस इज वेरी प्रोमिनेंट एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज देयर। ओके, नाउ मैं इसको रब कर दूंगी क्योंकि अभी मैं नेक्स्ट आपको टॉपिक पर लेके चलती हूँ। आफ्टर दैट इनसाइड द न्यूक्लियस देयर इज अ लिक्विड, दिस लिक्विड इज कॉल्ड न्यूक्लियोप्लाज्मा। इसको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोप्लाज्मा। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन लास्ट वीडियो दैट इनसाइड द सेल अ लिक्विड ट्रांसपेरेंट मटीरियल इज देयर दैट इज कॉल्ड प्रोटोप्लाज्मा। क्या होता है? प्रोटोप्लाज्मा। एंड दिस प्रोटोप्लाज्मा इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, वन इज न्यूक्लियोप्लाज्मा एंड द अनदर वन इज साइटोप्लाज्मा। सो द लिक्विड विच इज इनसाइड द न्यूक्लियस इज कॉल्ड न्यूक्लियोप्लाज्मा एंड द लिक्विड विच इज बिटवीन द सेल मेम्ब्रेन एंड न्यूक्लियस, ये क्या है आपका? साइटोप्लाज्मा है। क्लियर? तो एक तो इनका डिफरेंस हो गया लोकेशन के हिसाब से। सेकेंड, साइटोप्लाज्म कंटेन सेल ऑर्गेनेल्स, न्यूक्लियोप्लाज्म कंटेन जेनेटिक मटीरियल। थर्ड डिफरेंस, न्यूक्लियोप्लाज्म इज कंपैरेटिवली डेंसर, ये डेंसर होता है, ये डेंसर होता है, ये न्यूक्लियस के अंदर है एंड इट कंसिस्ट ऑफ जेनेटिक मटीरियल। आई होप इट इज क्लियर नाउ। ओके, नाउ आफ्टर दैट इनसाइड द न्यूक्लियस देयर इज क्रोमैटिन मटीरियल। व्हाट इज क्रोमैटिन मटीरियल? क्रोमैटिन मटीरियल इज द नेटवर्क ऑफ क्रोमोसोम, दिस इज द क्रोमैटिन मटीरियल। जैसे आपकी मैगी होती है ना, बिल्कुल वैसे वैसे होता है। सो दिस वन इज क्रोमैटिन मटीरियल। ओके, क्रोमैटिन मटीरियल इज द नेटवर्क ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमैटिन मटीरियल। इट इज ऑल्सो नोन एज क्रोमैटिन कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, क्रोमैटिन बॉडीज भी कहते हैं। इट इज नेटवर्क ऑफ क्रोमोसोम्स एंड कभी भी क्रोमोसोम नॉर्मल सेल में नहीं दिखाई देते। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट नॉर्मल सेल देन वी कैन सी ओनली क्रोमैटिन मटीरियल। ठीक है, व्हेन द सेल इज इन डिवीजन स्टेट, जब सेल डिवाइड करने की स्थिति में होती है, दैट टाइम वी आर एबल टू ऑब्जर्व क्रोमोसोम। तो सेल डिवीजन जब हम पढ़ेंगे तब क्रोमोसोम को डिटेल में पढ़ेंगे, बाकी मैं आपको मोटा मोटा इसका स्ट्रक्चर समझाती हूँ। इफ वी ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम, दिस इज द क्रोमोसोम, दिस इज द डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम। ओके, सो दीज आर द आर्म्स, ये क्या है? क्रोमोसोम की आर्म्स हैं। एंड दिस वन इज सेंट्रोमियर। नाउ व्हाट इज सेंट्रोमियर? सेंट्रोमियर इज अ पॉइंट विच अटैच टू क्रोमैटिड्स, इस इंडिविजुअल थ्रेड, एक को, एक सिंगल को हम क्या बोलेंगे? क्रोमैटिड। तो ये क्या है? दो सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं, दीज आर टू सिस्टर क्रोमैटिड्स, ये दो सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं। एंड द सेंट्रोमियर इज अ पॉइंट अटैच्ड टू सिस्टर क्रोमैटिड्स। इनसाइड इट देयर इज अ थ्रेड ऑफ डीएनए, वी आर गोइंग टू डिस्कस द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए इन डिटेल।
Meanwhile, what you will write? DNA. What is full form of DNA? It is deoxyribonucleic acid. Clear? समझ आ गया. इन्हीं के अंदर जीन्स होते हैं. एक्चुअली जीन्स आर द सेगमेंट ऑफ डीएनए. जीन्स आर द सेगमेंट ऑफ डीएनए. मैं एक बार लिख भी देती हूँ यहाँ पर, बाकी जब हम लोग डिटेल में करेंगे देन यू केम टू नो. जीन्स आर द सेगमेंट ऑफ डीएनए. इज इट क्लियर? ओके. Next, this structure is nucleolus. Now, what is nucleolus? Nucleolus is a cellular structure or is a spherical structure inside the nucleus. Now, the nucleolus is responsible for formation of ribosomes. It is responsible for formation of ribosomes. Ribosome is responsible for the synthesis of protein. तो protein इसका मतलब हम ये कह सकते हैं nucleolus is responsible for synthesis of protein. वो protein की synthesis के लिए required. Clear? इसका मतलब the cell which require more protein have bigger nucleolus and the cell which require less protein has smaller nucleolus. जिसको ज्यादा बड़ा न्यूक्लियस चाहिए, प्रोटीन चाहिए, उसका न्यूक्लियोलस बड़ा होगा. फॉर एग्जाम्पल स्पर्म सेल दे कंटेन बिगर न्यूक्लियोलस. सिमिलरली आर मसल सेल्स दे ऑल्सो कंटेन अ बिगर न्यूक्लियोलस. क्लियर? सो व्हाट वी हैव डिस्कस द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस. इट वॉज डिस्कवर्ड बाय रॉबर्ट ब्राउन एंड ऑन दैट बेसिस वी हैव टू काइंड ऑफ सेल, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक. Prokaryotic in which nuclear membrane absent and eukaryotic in which well defined nucleus is present. Nucleolus is there for the synthesis of ribosomes and protein with the help of RNA. And nuclear membrane is the membrane around nucleus which provide protection, which helps in the exchange of material between cytoplasm and nucleoplasm. And chromatin material is there which consists of DNA or genes which helps in transmission of characteristics from one generation to another generation. So in next video we are going to discuss rest of the cell organelles. Till then, goodbye.